इशरत अब्दुल मनान ताहिर ते अज बारिश हो रही है। ये मुर्गियां नूं उपर खुराक देन आया है ते मैं अचानक उपर आ गया ते डर रहा सी मेरे तो कि बाबा कुछ कह ना देवे। हुण एक खुडिया की तलाशी लैन लगा शरारती बच्चा, क्योंकि अंडा चोर भी है। अंडे लिजा के ते जनाब मेरी असील मुर्गियां दे अंडे जनाब रोस्ट करके खा जाता है। ए देखो किदा उड़िया खुडे दे विच दूसरे खुडे जा रहा। इन्ने मेरे काफ़ी सील अंडे जेहड़े ना खा लिया, लेकिन लगते लुगते नहीं इसकी सेहत में। हम तलाश कर रहे हैं बाबा को खुश करने वास्ते कि मैं अंडे जाके उबाल के नहीं खांदा, तलाश कर रहे हैं वैसे ही। लेकिन मुर्गियां मेरे नाल बहुत प्यार है, जिन्ने मेरे मुर्गे हैं ना ये सारे नाल बहुत प्यार करते हैं। खुराक वगैरह मेरे ख्याल लैके आंदा इन्हां वास्ते ना भी होन ते जिन्ने चिक्स बर्ड्स मेरे है सारे प्यार करते हैं नाल बहुत ज़्यादा। खास तौर पर ये एक दो वाइट बच्चे आ, एक का नाम इन्हें रैनी रखा है ते एक वाइट ही आ, एक का नाम येलो रखा है। इन्हें मुख्तलिफ नाम रखे हुए हैं। छत के उपर होंगे ना सारे मुर्गे मुर्गियां, नीचे खड़ा होके आवाज़ देता है, सारे दे दोस्त उपर उड़ते आते। मुर्गी का नाम इन्हें ढाडो रखा है। ढाडो साहिबा डेली एक अंडा देती, देसी है। साढ़े घर के मुर्गियां का शौक पैदा करने वाली भी ढाडू आ, बहुत प्यारी है मुर्गी ना। मेरा ख्याल है करेले खिला रहा इन्होंने, शरारती बच्चा। वैसे यार देखियो मुर्गे की धुप निकल रही, कैसा मुर्गा बनेगा, बड़ा जरा लाल रत्ता मुर्गा मेरा। मेरे बच्चे हैं इस रत्ते के नहीं है, मेरे को पहले पीला मुर्गा सी होते हैं सारे, वो काफ़ी अच्छा सी। पीली पट्टी भी होता पहले पीले मुर्गे दी है। बस कर दियो हुण, जान लोगे। मैं देखो ये पीछे पीछे दौड़ना है। काला पट्ठा वैसे कैसा है? काला पट्ठा बहुत दोस्त मांग रहे हैं, दिता नहीं मैं किसी ने। काला पट्ठा बहुत प्यारी दुम है दी। काली मुर्गी भी ना कुड़क बैठने वाली है, 1-2 दिन तक 6 अंडे देते हैं, ज्यादा से ज्यादा 1 या 2 अंडे और देगी, इन्हें कुड़क बैठ जाना। शहजादा साहब चिल कर रहे ना। चमक देखो काली मुर्गी दी, माशाअल्लाह, अल्लाह नजर बातों बचाए। मैं पीछे तो उड़ जाना है, जिधर शहजादा जाएगा मगर ही जाना। देखना गया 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 गया। Oh God.